को नमन, सभी को ओम। तो माइग्रेन पेन, आधा शीशी दर्द, सिर में आधा दर्द होना, ये समस्या आम ही है। तकरीबन हर किसी को किसी न किसी कारण सर दर्द होता ही रहता है। तो सर दर्द से बचे रहने के लिए, माइग्रेन से बचे रहने के लिए, माइग्रेन कईयों को तो कई साल पुराना 40-50 साल से माइग्रेन को झेल रहे हैं। दवाई खा लेते हैं, तो थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है, फिर ऐसा ही चलता रहता है, लेकिन वो बीमारी घर कर चुकी है सिर के अंदर, ब्रेन के अंदर, हमारे अंदर, बॉडी के अंदर। तो इसको माइग्रेन पेन को ठीक करने के लिए, माइग्रेन है, नाक की हड्डी बढ़ गई है, कफ है, नज़ला जुकाम लगा रहता है, छाती में बलगम जमा हुआ, कई सालों पुराना बलगम जमा हुआ, तो नाक की हड्डी बढ़ के ऑपरेशन करा लेते हैं, बार बार ऑपरेशन कराते हैं, तब भी वो ठीक नहीं हो पाती। साइनस की समस्या हो जाती है, गंध नहीं आती, खुशबू नहीं आती, तो साइनस की समस्या हो जाती है। साइनस का भी एलोपैथी में जाते हैं तो ऑपरेशन कह देते हैं, लेकिन ऑपरेशन करने के बाद भी 5-5, 7-7 बार भी कईयों का ऑपरेशन हो जाता है, उसके बावजूद भी वो ठीक नहीं हो पाते। तो माइग्रेन का, साइनस का, ये कफ के रोगों का जो प्राणायाम में इलाज है, वो कम से कम 15 मिनट अनुलोम विलोम प्राणायाम जरूर करें। अनुलोम विलोम में दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका को बंद करना, बाईं से सांस को अंदर भरना, पूरा भर लिया, बीच वाली दोनों उंगलियों से बाईं को बंद करके दाईं से सांस को छोड़ दिया, फिर दाईं से भर लिया, बाईं से छोड़ दिया। तो इसे नॉर्मल, ऐसे नॉर्मल भी कर सकते हैं। जो यंग हैं, यंग एज में हैं, या वैसे स्वस्थ हैं, निरोगी हैं, वो भी हमेशा यंग ही हैं, तो वो तेज कर सकते हैं ऐसे। या जिनको कोई छोटे से रोग हैं, वो मध्यम गति से कर लें। तो इस प्रकार माइग्रेन वाले यंग एज में तेज कर लें, नहीं तो स्लो कर लें। 15 मिनट अनुलोम विलोम तो जरूर करें। 15 मिनट सुबह शाम करें, दिन में भी कर सकते हैं, खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं, खाना खाने से पहले भी कर सकते हैं। अनुलोम विलोम को आप कभी भी कर सकते हैं। तो उसके बाद 3 से 5 बार भ्रामरी, अंगूठों से कानों को लगाया, अंगूठों से कानों को जो बड़ी हुई मांस है इसको बंद कर लिया, पहले उंगल माथे पर, बाकी आंखों पर दबा के, श्वास को भर के, मुख को बंद करके, दांतों को बंद करके, नासिका से ऐसे भंवरे की तरह आवाज निकालते हुए श्वास खत्म हो जाए, फिर भर लिया। 3 से 5 बार भ्रामरी को किया, फिर 3 से 5 बार उद्गीत प्राणायाम, श्वास को पूरा भर के तो 3 से 5 बार हुई। इकट्ठा बोला जाता है पहले, उसके बाद लंबा बोलेंगे। जब श्वास खत्म होने लग जाता है तो आखिर में म आ जाता है, ओम। तो अकार, ओकार, मकार, तो इससे बना हुआ ये ओम। तो ओम का उच्चारण 5 बार, 3 से 5 बार इसको कर लिया। तो ये प्राणायाम के बारे में, अनुलोम विलोम, भ्रामरी, उद्गीत, तो ये तो अपने मन में धार लेना है कि मेरा जो रोग है उसका इलाज ये प्राणायाम ही है, ये प्राणायाम ही मुझे ठीक करेंगे। तो इसके साथ कुछ देसी चीज़ें हो जाती हैं। तो कईयों को हो जाता है कि पित्तज शिरोवेदन, पित्त के कारण जो है अपना हुआ ये सिर दर्द, माइग्रेन, पित्त के कारण एसिड बनता है, एसिड बहुत बनता है, कि पहाड़ों पर जाते हैं उल्टी आने लग जाती है, वैसे उल्टी वगैरह आती है, तो ये पित्त के कारण हो जाता है, पित्त बहुत बढ़ जाता है। तो इसमें आप क्या करें, कुंजल क्रिया करें। 3-4 गिलास, 2-3 गिलास, 4 गिलास अपना सुबह पानी के पिए, कोसा करके पानी पिया, हल्का सा नमक भी डाल सकते हैं अगर बीपी नहीं है तो। उसको पी लिया। उसको पीने के बाद थोड़ा झुके, एक हाथ की 2 उंगलियां नाभि पर टिका दी, दूसरे हाथ की उंगलियां, बीच वाली उंगलियां जीवा पर मारी,
थोड़ा झुककर जीवा पर मारी तो पानी सारा बाहर आने लगेगा। ये पानी वाइट भी आएगा, फिर उसके बाद येलो पीला पानी भी आने लगेगा ताकि एसिड सारा बाहर निकलेगा। इसको लगाया, इससे भी आने लगेगा। नहीं आ रहा तो अंगूठे को अंदर ऊपर से तालुए पर लगाया, बीच में डालकर तालुए पर लगाया। तालुए पर लगाने का प्रयास करें तब भी पानी तेजी से बाहर आएगा। तो इससे इस तरीके से पानी को बाहर निकाल दें। एक कुंजल क्रिया कर लें। कुंजल क्रिया करने से भी सारा एसिड बाहर निकल जाता है और इससे कारण की जो माइग्रेन है या सिर दर्द है ठीक हो जाता है। तो इसमें लौकी का जूस पी सकते हैं। लौकी बाजार में मिल जाती है, बहुत अच्छी है, या घर में लगाएं, अपने गमलों में लगा लें। तो लौकी को थोड़ा सा खा के पहले देख लें, कड़वी तो नहीं है। नहीं तो उसको बाद छिलना नहीं, उसको काटें, उसका अपना काट कर उसके थोड़े से पीस कर लें, कद्दूकस करके जूस निकाल लें, या मिक्सी में डालकर उसका जूस निकाल लें। उसके अंदर पुदीना 5-7 पत्ते पुदीने के, 5-7 पत्ते तुलसी के डाल लें, थोड़ा सा नींबू डाल लें, तो ये बहुत टेस्टी बन जाता है, बहुत अच्छा जूस बन जाता है। तो इसको लौकी का जूस पिए। एलोवेरा का जूस पिए। एलोवेरा का जूस भी, एलोवेरा का घर में लगाया हुआ तो एक उसका पत्ती लंबी सी काट लें, उसको रात भर पड़ा रहने दें, तो सुबह उसको छिलकर उसके चम्मच से थोड़ा खुशकर उसका निकाल लें गुद्दा, उसको किसी चीज़ में मिक्सी में पीस लें या किसी चीज़ में वैसे पीस लें, तो उसका जूस निकाल कर पिए। नहीं तो एलोवेरा जूस पतंजलि का या बाजार में मिल जाता है। दूसरे महंगे हैं थोड़े से, लेकिन पतंजलि का सस्ता है, तो पतंजलि का एलोवेरा जूस ले लें। तो वो आप एलोवेरा जूस 4-4 चम्मच पी लें। अंकुरित अन्न खाएँ, तो इसके ऐसे इस तरीके से तो अपना आप ये पित्तज वाला ठीक हो जाएगा आपका जो माइग्रेन है या सर दर्द है। फिर हो जाता है कफज, जिनको कफ के कारण बलगम जमा रहता है, छाती के अंदर बलगम जमा हुआ है, अपना गले के अंदर जमा हुआ है, नाक में यहाँ पर चेहरे पर सारा बलगम जमा हुआ है, माथे पर जमा हुआ है, सारा पोर्शन जब भरा सा रहता है, तो ये कफज शिरोवेदन हो जाता है। कफ के कारण हुआ ये सर दर्द। तो इसके लिए बहुत ही सरल कुछ 2-3 नुस्खे हैं, मैं आपको बताऊंगा, तो आप उनका इस्तेमाल करके ठीक कर सकते हैं आपको। तो एक तो रीठा पाउडर मिल जाता है, तो ये मैं साथ ही रखा हुआ मैंने। ये रीठा पाउडर हो जाता है। रीठा भी 2 तरह का होता है, खाने वाला, एक दूसरा सौसे वाला, जो साबुन सुबुन में यूज़ होता है, बाल वगैरह में यूज़ करते हैं। तो खाने वाला रीठा पाउडर मिल जाता है। तो रीठा पाउडर ले लें, 1 चम्मच इसका डालना है, और अपना 2 से 3 ग्राम या 2 चुटकी भर ये त्रिकुटी चूर्ण होता है, त्रिकुटी चूर्ण, तो इसके 2-3 चुटकी भर इसको डाल लें एक 50 ग्राम पानी के अंदर। तो ये देखो, ये मैंने वैसे बना रखा है, क्योंकि मैं जो चीज़ भी बताता हूँ उसका पहले प्रैक्टिकल ही करता हूँ। तो मैंने पहले भी प्रैक्टिकल किया था, लेकिन अब ताज़ा भी आज भी मैंने सुबह प्रैक्टिकल किया इसको, तो इसलिए मैंने कल ही बनाया था। तो ये बना हुआ पड़ा है, तो इसको मैंने एक शीशी में भर के, छोटी शीशी में भर के रखा हुआ है। तो इसकी मैंने ये इस तरीके से शीशी में किसी में भर के रख लें। तो ये 4-4 बूंदें ऐसे नाक में डालनी है। तो हाँ, इसको मैं पहले बनाने का ही आपको बता दूं। तो एक पानी का आपने 50 ग्राम पानी लिया, तो इसके अंदर 1 चम्मच ये डाल दें। इसका मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि लोगों को हो जाता है कि ये बनाने मुश्किल से लगते हैं। तो ये चीज़ें बहुत आलस ना करें इनमें, इनको बना लें, बहुत आसानी से बन जाती हैं। तो ये देखिए, मैं आपको आपके सामने बताऊंगा इसको। तो ये इसमें से आपने 1 चम्मच रीठा पाउडर लिया, इसको इस 50 ग्राम पानी के अंदर ऐसे डाल दें, ये अपने आप घुल जाएगा। तो इसके अंदर फिर ये त्रिकटू भी मिल जाता है, पतंजलि का ले लें। तो इस त्रिकटू चूर्ण को ये थोड़ा सा, ये चम्मच का चौथा हिस्सा डाल लें। आपको ये 2-3 चुटकी वगैरह याद नहीं रहेगा, तो चम्मच का 1/4 इसको भी इसके अंदर ये डाल दें। तो ये हमने डाल दिया, तो इसको पड़ा रहने दें, इसको 24 घंटे के लिए पड़ा रहने दें ऐसे ही। तो ये नीचे बैठ जाएगा, सारा इसमें घुल के ये नीचे बैठ जाएगा, ऐसे नीचे बैठ जाएगा। तो सुबह आपने इसको इससे निथार लेना है। ये ऊपर वाला जो ऊपर सारा सामान नीचे बैठा रहेगा, ऊपर वाला पानी इसको निथार कर ले लेना है। तो किसी शीशी वगैरह में, कोई भी आप लेकर, आपके घर में कोई है या कोई पुरानी कोई शीशी बड़ी, इसको खाली कर लें, उसके अंदर ऐसे भर के रख लें। तो ये इसको फिर इस आपने 2-2, 3-3 बूंदें दोनों नासिका में नीचे लेटकर किसी दूसरे की मदद ले लें, या खुद भी डाल सकते हैं। 2-2 बूंदें दोनों नासिकाओं में डाल लेनी है। तो ये जब डालेंगे आप, तो ये आपको थोड़ा सा तीखा सा तो लगेगा,
तो लेकिन इसके साथ ही आपको हो सकता है साथ साथ ही छींकें आने लग जाएं या खांसी आने लग जाए, या थोड़ी देर आप ऐसे लेटे रहें तो ये फिर अपने आप अपना थोड़ा सा असर करेगी, फिर छींकें आएंगी, खांसी आएगी, आधा पौना घंटा ऐसा हो सकता है। तो थोड़ा घबराने वाली बात नहीं, घबराना नहीं है इसमें, तो क्योंकि इतना पुराना जमा हुआ है सारा बाहर निकलेगा। तो आधा घंटा पौना घंटा भी लग सकता है। छींकें आती हैं, बलगम आती है, थूक निकलती है, कुछ भी निकलता है, निकलने नहीं से। छींक आती है, छींक को कभी रोकना नहीं। मैंने बहुत से लोगों में ऐसा देखा कि छींक आती है तो छींक को पूरा मारते नहीं, ऐसे ऐसा कर देते हैं, छींक ही रोक लेते हैं। तो ये छींक एक वेव होता है, अंदर से कोई चीज बाहर निकलने को कर रही है, उसको आप रोकते हैं तो वो अल्टीमेटली नुकसान कर रही है हमें। तो छींक को कभी रोकना नहीं, छींक आए तो पूरा छींक मारो उसको, तो पूरा छींक मारकर जो भी निकलना चाहता है बाहर, अंदर से बाहर, उसको निकाल दें। तो ये छींकें आएंगी, खांसी आएगी, तो ये सारा बलगम जितना भी जमा हुआ है सारा बाहर निकल जाएगा। तो हो सकता है आपको घंटा 2 घंटे ऐसा लगेगी जैसे जुकाम सा लगा हुआ है या पानी निकल रहा है अंदर से, तो अंदर से निकल रहा है सारा, वो ये चीज़ें अंदर तंग कर रही हैं, वो सारी चीज़ें बाहर निकल रही हैं, इनको बाहर निकलने दें। तो इससे ये बहुत ही अपना सरल है, बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही एक अचूक नुस्खा है, तो बहुत ज़्यादा लाभ देता है। मैंने पहले भी आज से कई साल पहले किया था, लेकिन अब मैंने वीडियो बनाने के लिए इसको आज सुबह फिर किया है। तो क्योंकि इतना बलगम तो है नहीं बॉडी के अंदर, क्योंकि योगा रोज करते हैं, योग शरीर का पूरा ख्याल रख रहे हैं, शरीर की रखते हैं, तो इतना अंदर कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी निकला, तो ताकि जितना जो भी बना हुआ सारा निकल जाता, सफाई हो जाती है। तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बादाम रोगन की 2-2 बूंद रात को नाक में डालें, नाक में 2-2 बूंद डालकर खींचें, उसको अंदर लेटकर नाक में डालिए, ऐसे जोर से खींचा ताकि अंदर तक चला जाए। 2-2 बूंदें डाल सकते हैं, आधा चम्मच तक भी डाल सकते हैं बादाम रोगन को ऐसे खींच लिया। बादाम रोगन 1 चम्मच रात को दूध में डालकर पी लें उसको, उससे भी पूरा लाभ मिलता है। बादाम अखरोट पीसकर उसको खाएं, उससे भी लाभ मिलेगा। और एक बहुत ही लाभदायक और नुस्खा है, बहुत ही आसान है, मज़ेदार भी है, जिनको डायबिटीज़ नहीं है वो लोग कर लें। देसी घी की जलेबी बनाएं, या कहीं से मिल जाती है तो वहाँ से ले लें, अदरवाइज घर में बनाएं, यूट्यूब से देखें कैसे बनाई जाती है, सारा मिल जाता है। देसी घी की जलेबी बनाएं, देसी घी की जलेबी खाएं और ऊपर से गाय का दूध पिएं, तो इससे भी माइग्रेन ठीक हो जाता है। बहुत ही लाभदायक है ये, और इससे माइग्रेन ठीक हो जाता है, पुराना से पुराना दर्द भी ठीक हो जाता है। तो और इसमें एक्यूप्रेशर के पॉइंट हो जाते हैं। एक्यूप्रेशर में ये सर के हमारे माथे के साइडों पर, ये दोनों जगह पर, जैसे दो अपना तीनों उंगलियों से ऐसे थोड़ा घुमाकर ऐसे घुमाएं 5-7 बार, इस तरफ 5-7 बार, दूसरी तरफ घुमा दें, ऐसे घुमाएंगे तो इससे भी सर दर्द ठीक होने लगेगा। माथे के सेंटर में इस पॉइंट को दबाएं, इसको सेंटर में बिल्कुल इसको अंगूठे से दबा दें, इससे पूरा जोर से दबाएं। सर के पीछे खुड सी होती है, खड्डा सा होता है, तो इसको दबाएं, ये भी एक्यूप्रेशर का पॉइंट है। इससे भी सर दर्द, माइग्रेन, पुराना आधा शीशी दर्द, ये सारा अपने आप ठीक होने लगते हैं। ये हो गया। अंगूठे पे टो पे दबाया, अंगूठे के टो पर ऐसे पूरा दबाया, और रिंग फिंगर के टो पर दबाया, दोनों हाथों के। तो इस प्रकार इन पॉइंटों को दबाएंगे तो इससे भी सर दर्द, माइग्रेन ठीक हो जाता है। तो छोटे दिव्य धारा, ये पतंजलि स्टोर्स पर आम ही मिल जाती है, दिव्य धारा 25-30 की है, तो इसका लिया। दिव्य धारा को भी आप लगा सकते हैं, ऐसे इसको खोला तो इसके अंदर अपने आप ही बना हुआ है, गोल सा बना हुआ है, ये अपने आप लग जाता है। ऐसे ही माथे पर लगा लिया, माथे पर ये सारा मल लिया, या कानों के पीछे ऐसे मल लिया, ठीक है। सर के अंदर सारा लगाया, सारा मल दिया, ऐसे कानों के पीछे पूरा मल दिया, पीछे मल दिया, जहाँ आपको लगता है कि दर्द ज़्यादा हो रहा है वहाँ पर मल दिया, तो इसको लगाएं। नाक पर भी थोड़ा सा लगा लिया, कभी जुकाम लगता है तो नाक से इसको नाक में लगाकर खींच भी सकते हैं। तो बहुत ही लाभदायक है, बहुत ही इफेक्टिव है। तो ये पतंजलि स्टोर में मिल जाती है, बाम इनका पतंजलि बाम मिल जाता है, वो ले लिया। तो इनको भी चीज़ों को लगाएं तो इससे भी हमारा सिर दर्द ठीक हो। छोटे छोटे नुस्खे हैं, इनको आप करें तो इससे आप ठीक हो जाएंगे, स्वस्थ हो जाएंगे, निरोगी हो जाएंगे। तो इसके अलावा और भी किस चीज़ की कभी जरूरत पड़ती है तो आप कमेंट्स में लिखें। तो और कभी कुछ पूछना भी है तो मेरा मोबाइल हमेशा चालू रहता है, कभी भी आप कुछ आपको कोई डाउट हो आप पूछ सकते हैं। तो सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, सभी को नमन, सभी को ओम। वीडियो अच्छी लगी तो आगे शेयर करें, दूसरों को बताएं, ताकि जो लाभ आपने लिया इसका लाभ दूसरे भी ले पाएँ, सभी स्वस्थ रहें, सभी निरोगी रहें। यही हमारा मकसद, वो सब सुखी हों, स्वस्थ हों, निरोगी हों। सभी का बहुत